آله وصحبه أجمعين أما بعد. محترم حاضرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. الله تبارك وتعالى کے فضل و کرم سے ہم حدیث شریف کتاب المنهاج السبعی احادیث شریفہ کا تسلسل جاری رکھے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آج ہم اسلام کا جو چیپٹر ہے فصل پر اسلام، اسلام کے تعارف اور اس کے انٹروڈکشن سے متعلق جو چیپٹر پڑھ رہے ہیں آج انشاءاللہ تعالی اس کو کمپلیٹ کر دیں گے، اس کے آخری تین حدیث ہیں. گزشتہ ہم جو بتائے تھے اس میں تین چیزیں بنیادی طور پہ یاد رکھی ہیں، اسلام کے معنی میں جو ڈیٹیل بتائے تھے، احادیث شریفہ کو ہم پڑھے تھے، اس کے بعد کچھ تشریح بتائے تھے. تو ہم بتائے تھے کہ لفظ اسلام کے معنی میں یہ چیز شامل ہوتی ہے کہ کسی بھی چیز کو اچھی کر دینا. اسلام کا سلامتی سے جو لفظ ہوتا ہے، کسی بھی چیز کو سلامت کر دینا، یعنی جسم کو اچھا کرنا، دل کو اچھا کرنا، دماغ کو اچھا کرنا، فیملی کو اچھا کرنا، مکان کو اچھا کرنا، اپنے کاروبار کو اچھا کرنا، اور ہر چیز کو اچھا کر دینا. اسلام کا ایک معنی ہوتا ہے جعل الشیء سلیما، کسی بھی چیز کو اچھا کر دینا، نمبر ون. نمبر دو، جعل الشیء سالما، کسی بھی چیز کو سلامتی والا بنا دینا، پروٹیکٹ کرنا اس کو. یعنی جسم اچھا ہوتا ہے، صحت اس کی اچھی ہو جاتی ہے، لیکن اگر بیماریوں میں ڈالا جائے، گندگی میں ڈالا جائے، جی ٹھنڈی ہوا میں ٹھہر رہے ہیں، ٹائم پہ سوتے نہیں، ٹائم پہ اٹھتے نہیں، برابر کھانا نہیں لیتے، تو صحت مند جسم بھی خراب ہو جاتا ہے. اچھا مکان بناتے ہیں، اس کا مینٹین صحیح نہیں کرتے تو اچھا مکان بھی خراب ہو جاتا ہے. اچھا رشتہ جوڑتے ہیں، اچھے گھر میں شادی کرتے ہیں، لیکن اخلاق سے بہیو برابر نہیں رکھتے، اخلاق اچھے نہیں رکھتے، کنیکشن برابر نہیں رکھتے، تو اچھے رشتے بھی پھر بگڑ جاتے ہیں، خراب ہو جاتے ہیں. تو ایک تو ہوتا ہے کہ کسی چیز کو اچھا کرنا، اور دوسری چیز ہوتی ہے اس کو محفوظ کرنا. تو اسلام کا ایک معنی آتا ہے چیز کو اچھی کر دینا، دل کو، دماغ کو، جسم کو، ٹائم ٹیبل کو، اسکول کو، کالج کو، گھر کو، فیملی کو، ملک کو، کسی بھی چیز کو اچھا کر دینا، یہ اسلام ہے. پھر اس کو بگڑنے نہیں دینا، جو چیزیں اس کو خراب کر سکتی ہیں اس سے اس کو محفوظ کر دینا. دماغ خراب ہوتا ہے، خراب چیزیں دیکھنے سے دماغ خراب ہوتا ہے، خراب باتیں سننے سے دماغ خراب ہوتا ہے. جو کرمنلز نکلتے ہیں، جو مجرم ہوتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں، چوروں کی کہانیاں اور چوروں کے واقعات اور اس طرح کے سن کر ان کا مائنڈ تیار ہو جاتا ہے کہ بھئی اپنے کو بھی بڑا بننا ہے تو چوری کرو، دھوکہ دو، ڈباؤ. اس سے کان کو محفوظ رکھنا، آنکھ کو محفوظ رکھنا، فیملی کو محفوظ رکھنا، مکان کو محفوظ رکھنا، اپنی دستگاہ کو محفوظ رکھنا، صحت خراب ہونے سے جسم کو محفوظ رکھنا، پروٹیکٹ کرنا. تو اسلام کا ایک معنی ہوا کسی بھی چیز کو اچھا رکھنا، اچھا بنانا، اور دوسری چیز اس کو خراب ہونے سے محفوظ کرنا، سیکیور کرنا، پروٹیکٹ کرنا، اس کی حفاظت کا انتظام کرنا. اب تیسری چیز جو ہم پچھلے اتوار کو جو بتائے تھے اسلام سے متعلق، یہ دو چیزیں ہوں گی کیسا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ جو شریعت دیا ہم کو، آپ یہ یاد رکھ لیں، ذہن میں بٹھا لیں، کوئی یہ نہ تصور کرے کہ یہ شریعت ہم کو آخرت میں کام آنے والی ہے. نہیں، آخرت میں جو کام آئے گی وہ چیز کا نام ہے ایمان. وحصل ما فی الصدور، اللہ تعالیٰ دل کے اندر کے باتوں کو نکالے گا، حساب دل کی نیتوں کے اعتبار سے ہوگا، حساب قیامت کے دن نیتوں کے اعتبار سے ہونے والا ہے. پھر یہ جو شریعت بنایا ہے، یہ نکاح ہے، یہ طلاق ہے، یہ کاروبار کے، یہ قرضہ لینے کا مسئلہ، یہ لین دین، اتار چڑھاؤ، یہ روزہ، یہ زکات، یہ نماز، یہ ساروں کا پھر فائدہ کیا؟ شریعت، میں بہت بنیادی بات بول رہا ہوں، بہت گہرائی سے کافی اسٹڈی کر کے بتا رہا ہوں، شریعت جو اسلام نے جو شریعت دیا ہے، یہ مکمل ہماری اس لائف کو سدھارنے کے لیے، ہماری اس لائف کو سدھارنے. جو آدمی اللہ کو من لگا کے یاد کرتا ہے، نماز کی پابندی کرتا ہے، اللہ کی یاد کے ساتھ من لگا کے نماز پڑھتا ہے، اس کی زندگی سے بے حیائی، چوری، بدماشی، جھوٹ، غیبت ختم ہو جاتی ہے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز گناہوں سے روک دیتی ہے. سو یہ جو نماز انسان کو اچھا انسان بنا دیتی ہے، روزہ انسان کے ہیلتھ کو سنبھال دیتا ہے، اس کے دل کے اندر بھوکوں کے لیے ہمدردی پیدا کرتا ہے،
यानी खुद के खाना रोककर इंसान की हेल्थ को सुधार रहा है और उसके मन के अंदर दूसरे खरीद भूखे लोगों का ख्याल करने का जज्बा पैदा करता है। फिर ये दुनिया का काम जी, ज़कात का निजाम इस दुनिया के अंदर जो मालियाती निजाम बैलेंस आउट हो गया ना, मालदार के पास 100 गाड़ियां रखे हुए, गरीब के पास बस का किराया भी नहीं है, ये जो बैलेंस आउट हो गया, किसी के गोदाम खाने से भरे हुए एक आया हुआ खाना और किसी के पास 2 रुपए नहीं है खाने के लिए, बच्चों की स्कूल की फीस भरने के लिए पैसा नहीं, बैलेंस आउट हो गया, कोई बहुत मालदार कोई, ज़कात का जो सिस्टम है वो इस दुनिया के अंदर फाइनेंशियल इक्वालिटी लाने के लिए, माशी निजाम को सुधारने के लिए, शरीयत मुकम्मल इस दुनिया को सवारने और सुधारने के लिए दी गई है। और उसमें जो काम करते वक्त नियत रहेगी, अब नमाज पढ़ते वक्त नमाज आपको दुनिया में काम देगी, नमाज पढ़ क्यों रहा था, अल्लाह के लिए पढ़ रहा था या बंदों के लिए, ज़कात क्यों दे रहा था, अल्लाह के लिए दे रहा था या बंदों के लिए, रोजा क्यों रख रहा था, दाढ़ी क्यों रखा था, टोपी क्यों पहना था, कुरान क्यों पढ़ रहा था, स्कूल क्यों जा रहा था, इसमें जो हमारी नीयत होगी वो नीयत कयामत के दिन काम आएगी। अगर नीयत उसमें अच्छी है तो कयामत में सवाब है, नीयत अगर उसमें बुरी है तो कयामत के दिन अज़ाब है। समझ में आ रही बात, ईमान और नीयत जो होती है कयामत के दिन फैसले इस पर होंगे, वो आएंगे कयामत के दिन काम। शरीयत मुकम्मल शरीयत हमारी इस लाइफ को प्रोटेक्ट करने और इस दुनिया को रहने के लिए बेहतरीन मकान बनाने के लिए की गई है, ताकि फूड सबको मिले, ताकि रुपया सबको मिले, सिक्योरिटी सबको मिले, एजुकेशन सबको मिले, अच्छी जिंदगी इंसान गुजार सके, ये निजाम बनाया है शरीयत का। ठीक है, तो मैं बताया इस्लाम का एक माना ये हुआ कि अब किसी भी चीज को अच्छा कर देना, इस्लाम का ये माना है कि जिस चीज को आप अच्छा किए फिर उसको प्रोटेक्ट करना, उसकी हिफाजत का इंतजाम करना। ठीक है, ये दो चीजें हो गई। अब ये दो चीजें होती कैसा है, हर इंसान यही तो करता है, हमको क्या चाहिए भाई, मेरा फाइनेंशियल स्टेटस अच्छा हो जाना है, हर नौजवान की ये ख्वाहिश है भाई, हमेशा कर्जों में इनके पास उनके पास मांगने का ये सिचुएशन नहीं रहना भाई, मेरा बैंक बैलेंस अच्छा हो जाना, तो उसके लिए अच्छी इनकम हो, जब अच्छी इनकम हो गई तो अब दूसरा स्टेप क्या रहता, जो पैसा अर्न कर रहे हैं, जो कमा रहे हैं, वो पैसे को प्रोटेक्ट करना, हिफाजत करना जी, क्लब में जाके उड़ा दिया, शॉपों में उड़ा दिया, गाड़ियों में, कपड़ों में, पैसा आता वेस्ट हो जाता, उसकी हिफाजत करना पहली चीज है, किसी चीज को अच्छी करना फिर उसको महफूज करना, ये दो चीजें, ये दो चीजें सेहत में, खाने में, फाइनेंस में, तालीम में, हर चीज के अंदर, जब ये दो चीज हो जाए तो लाइफ पूरी सही हो जाती है। ये दो चीज होते कैसा है जी, इंसान की मेहनत से, दिमाग लगाने से, कानून बनाने से, सिस्टम बनाने से, लॉ बनाने से, पार्लियामेंट से कानून मंजूर करने से, अदालतें बनाने से, पुलिस रखने से, मास्टर लगाने से, नहीं, पहली शर्त इसकी ये है, अंतुस्लिमा कल्बका, अंतुस्लिमा कल्बका लिल्लाह, औ अंतुस्लिमा कल्बका लिल्लाह, الاستسلام الاسلام هو الاستسلام لله تعالى, इस्लाम ये है कि बंदे को अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दे, फर्स्ट शर्त की है कि आप इस बात को मान लो कि मैं नहीं बनाया ये जिस्म को, मैं नहीं बनाया ये वर्ड को, अगर मैं बनाता होता तो मुझे इसको चलाना आता था, किसने बनाया इसको, अल्लाह ने बनाया तो वो बेहतर जानता है इसको कैसे चलाना है। समझ में आ रही बात, अल इस्तिस्लाम, पहले ये गर्दन झुका दो कि मौला मुझे नहीं पता है ये बॉडी को कैसे यूज करना है, ये आंख को कैसे यूज करना है। अब देखिए गाड़ी देते ना, बाइक खरीदे, कार खरीदे, ग्राइंडर खरीदे, फोन खरीदे, साथ में बुकलेट आती है कंपनी की तरफ से, क्योंकि कंपनी ने इसको मैन्युफैक्चर किया है तो कंपनी ज्यादा बेहतर जानती है कि इसको कैसा चलाया जाता, कैसा मेंटेनेंस किया जाता। अगर जैसा कंपनी बताती है, जैसा बुकलेट में है, इतने किलोमीटर के बाद ऑयल चेंज कर दो इसका, इतने सफाई का इंतजाम करो, इसके कलर की हिफाजत के लिए शेड में इसको रखो, टायरों के अंदर हवा इतनी होना चाहिए, एवरीथिंग, हर चीज से मुताल्लिक जी, हर चीज से मुताल्लिक, जब आप उस बुकलेट को फॉलो करेंगे तो उसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाएगी, उसकी मुद्दत बढ़ जाएगी, ज्यादा दिन तक फोन अच्छा काम करेगा, ज्यादा दिन तक कार अच्छा काम करेगी, हर चीज अच्छी हो जाती है, बनाने वाला बेहतर जानता है। तो पहले अल इस्तिस्लाम लिल्लाह तआला, पहली शर्त, पहला ज़ाब्ता ये है
गर्दन झुका दे तो अपना दमार बाद में लड़ा, पहले ये मान ले कि मौला तू बेहतर जानता है मुझे कैसे चलना है। और वो कहां लिखा है, वो जो बुकलेट अल्लाह ने दिया है कुरान, उसमें लिखा पहले ये चीज को मान ले। फर्स्ट कुरान, उसी की शरह हदीस शरीफ है, कुरान और हदीस शरीफ को अलग ना करें। कुरान असल है, उसकी शरह सुन्नत मुस्तफा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पहली चीज हो गई कुरान, दूसरी चीज हो गई अक्ल। अक्ल का इस्तेमाल कंपलसरी है इस्लाम में, अक्ल का इस्तेमाल इस्लाम में फर्ज है। तो मैं आपको और मजबूती के साथ बता रहा हूं, अक्ल का इस्तेमाल इस्लाम में फर्ज है। अगर कोई इंसान अपने अक्ल को इस्तेमाल नहीं कर रहा है तो गुनहगार है। अल्लाह ताला कयामत के दिन पूछेगा कि मैंने तुझे दिमाग दिया था, इस्तेमाल क्यों नहीं किया। وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ, कुरान में जगह जगह अल्लाह ताला बयान फरमाया मैंने तुझे आंख दिया, मैंने तुझे कान दिया, समझने के लिए दिलो दिमाग दिया, क्यों इस्तेमाल नहीं करता था, नहीं समझता, अकल नहीं लगाता। जगह जगह अकल को इस्तेमाल करना, तीन चीजें, किसी भी चीज को अच्छी करना, दूसरी चीज जो चीज अच्छी है उसको प्रोटेक्ट करना, हिफाजत करना, ये इस्लाम है। ये दोनों होंगे कैसे, तीसरी चीज से, अल इस्तिस्लाम, अल्लाह ताला के खुद को हवाले कर देना, अपने आप को मौला के कानून के सामने, मौला के निजाम के सामने झुका देना। और जब मौला के कानून के सामने झुक गए ना, तो फिर उसके बाद किसी के सामने झुकने की जरूरत नहीं पड़ती है। फिर उसके बाद अब कुरान में, हदीस में, निजाम में अकल लगाते जा और कानून को नाफिज करते जा, तेरी लाइफ से बेहतर कोई लाइफ नहीं रहेगी, इसके बाद दुनिया की सबसे अच्छी लाइफ बन जाएगी। मगर इंप्लीमेंट जो होता है ना, कुरान का और हदीस का इंप्लीमेंट जो होता है वो अकल के साथ होना जी, अकल के साथ होना। कल सुबह में एग्जाम है, कल सुबह में बच्चे का एग्जाम है, आज रात बेटे जम के पूरी रात नमाजें पढ़ो, अल्लाह को मना के इम्तिहान पास हो जाओ, लॉजिकल है। कल सुबह में एमबीए फाइनल एग्जाम है मेरा, बड़ा तगड़ा इम्तिहान है, वो हाई उस पे पढ़ना है, तो पूरी रात नमाजें पढ़ेंगे आज, सही है नहीं, अकल कबूल नहीं कर रही। अब बोलेंगे कि अल्लाह से पुकारे तो अल्लाह ताला से मांगे तो कबूल हो, अल्लाह ताला जो सिस्टम दिया उस पे अमल करना। हम दोनों हाथ उठा के दुआ करेंगे, नहीं आज रात जो है शबे कदर है, मान लो शबे कदर है, शबे कदर है, आज सवाब बहुत ज्यादा मिल रहा, चलो पूरे लोग मिलकर आज दुआ करेंगे कि अल्लाह सुबह देर से कर दो, दुआ सही है ये। 12 घंटे 10 घंटे की रात तक को अल्लाह अल्लाह 18 घंटे की रात कर दो, सुबह होना ना को सूरज तक को निकलने दो अल्लाह, ये दुआ सही है। अरे मानना भी वैसा जैसा अल्लाह ने कहा, समझने वाली बात, खाली दुआ करना नहीं होता अकल छोड़कर। अल्लाह ताला ने कुरान में इरशाद फरमाया सुन्नत अल्लाह वलन तजिद ली सुन्नत अल्लाह तब्दीला, कुरान में अल्लाह ताला जगह जगह फरमाया कि अल्लाह ताला इस जिंदगी गुजारने का, इस ये जो लाइफ की साइकिल है ना, ये पैदा होना, बड़े होना, मरना, कमाना, जीना, शादी होना, ये पूरी जो लाइफ का सिस्टम है, ये जो यूनिवर्स का सिस्टम है, ये सूरज का निकलना डूबना, ये नदी का बहना, पानी का भाप बन के उठना फिर बारिश होना, ये अल्लाह ताला ने एक सिस्टम बना दिया है इस दुनिया का, और अल्लाह अपने सिस्टम को चेंज नहीं करता, ये कुरान में लिखा हुआ है। अगर हम ये सोचेंगे कि हम दुआ करके पास हो जाएंगे जी, अगर हम सोचेंगे कि हम कानून तोड़ के कामयाब हो जाएंगे, नहीं नहीं, कानून तोड़ के कामयाब नहीं हो सकते हैं, गलती करके झूठ बोलकर दीन का काम नहीं कर सकेंगे, सिर्फ दुआ करके एग्जाम पास नहीं कर सकेंगे। समझ में आ रही बात, अल्लाह ताला ने जो सिस्टम दिया है उसको फॉलो करना, उसका इंप्लीमेंट कैसा होगा इस पर दिमाग जरूर लगाना, दिमाग जरूर लगाना। दुआ कब करना है, नमाज कब पढ़ना है, अल्लाह तबारक व तआला इस्लाम को बड़ा अच्छा दिया। अब आगे मैं आपको बताऊंगा, ये एक हदीस शरीफ और उसके बाद इस्लाम की बेसिक में बताऊंगा। हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि एक शख्स हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, अखबिरनी बिअमलिन युदखिलुनी अलजन्ना, या रसूल अल्लाह मुझे एक ऐसा काम बताइए जिसकी वजह से मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊं, ठीक है, एक ऐसा काम बताइए जिसकी वजह से सेकंड लाइफ जो है ना हमारी आने वाली अगली दुनिया उसमें मैं सक्सेसफुल हो जाऊं और मैं जन्नत में चले जाऊं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाया, पूरी पूरी रात नमाजें पढ़ो, अमामे बांध लो, सुरमे लगा लो, सब छोड़ के निकल जाओ, सुबह शाम कुरान पढ़ने में लग जाओ, तस्बीह हाथ में ले लो, छोड़ो ये दुनियादारी,
की शख्स सवाल किया, या रसूल अल्लाह ऐसा काम बताइए जिसकी वजह से मैं जन्नत में चल जाऊं। सहाबा को गुस्सा आ गया, क्या ये कस सवाल है, हटो हटो कौन है, क्या है, क्या हो गया इनको। सहाबा को अजीब दिखा, ये डायरेक्ट जन्नत में जाने की बात कर रहा है आदमी जी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए अरबन मालक, क्या हुआ, सवाल है बंदे के पास, आने दो उसको, पूछने दो, क्यों रोक रहे तुम, आने दो सवाल, क्या सवाल है, मुझे ऐसा काम बता दीजिए जिसकी वजह से मैं जन्नत में चले जाऊँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए ताबुदिल्लाह वला तुशरिक बिही शैया, अल्लाह की ही इबादत करना, अल्लाह के साथ किसी को खुदा नहीं समझना, मालिक हकीकी, राज़िक हकीकी, जिंदगी मौत तकदीर देने वाला अल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को शिर्क नहीं करना। दूसरा फरमाया वतुकीमस्सलाह, नमाज की पाबंदी करो, पांच वक्त नमाज जो फर्ज की गई ना, जो नमाज तुझ पर फर्ज है उसकी पाबंदी करो। हम क्या बताएंगे पिछले थोड़ा को, नमाज की पाबंदी बंदे और मौला के कनेक्शन को सही रखता है। अगर नमाज में डिफेक्ट आ गया ना तो बंदे और मौला के कनेक्शन में डिफेक्ट आ जाता है। भाई अल्लाह को हर वक्त हमारी तरफ देख रहा है मगर हम कनेक्शन तोड़ के बैठे हुए, तो मौला से कनेक्शन दुरुस्त होना पहला, पहले बताए कि शिर्क मत करो, दूसरा कनेक्टिविटी रखो मौला से, तुकीमस्सलाह नमाज कायम रखो, नमाज को कायम करो। तीसरी चीज फरमाए वतुती ज़कात, माल को अल्लाह के राह में खर्च किया करो, जो फर्ज ज़कात है उसमें कंजूसी मत करो, उसमें हाथ रोको मत, माल खर्च करते रहो। क्या बताए थे ये पिछले इतवार को, जो बताए थे कि माल, जब बंदा माल रोकता है अपने पास तो इकोनॉमिकल सिस्टम दुनिया का बिगड़ जाता है, मादा मादा होते चले जाता है, गरीब और पीछे जाता है। जब बंदा माल निकालता है अपने पास से, कमाना है भाई, निकालेगा कौन, जो कमाएगा, कमाओ मेहनत से, और जब कमा लिए तो फिर अपने पास से निकाल के जो मुआशरे में कमजोर हो रहे हैं उनकी मदद करो। तो इससे क्या होगा, जब मालदार गरीब की मदद करना शुरू हो करेगा तो बंदों की कनेक्टिविटी सही हो जाएगी। पहला क्या था, तो तुकीमस्सलाह नमाज कायम करो, बंदे के मौला का कनेक्शन सही हो जाएगा, माल बंदों में खर्च करो, बंदे और बंदे का कनेक्शन यानी इंसानों के दरमियान ह्यूमैनिटी, भारत भाईचारगी, ब्रदरहुड जी, इंसानियत का ये पैगाम को उठाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मैं अल्लाह को के साथ किसी को शरीक मत करो, अल्लाह के साथ अपना कनेक्शन मजबूत करो नमाज के जरिए, ज़कात निकाल कर बंदों के साथ अपना कनेक्शन सही करो। चौथी चीज फरमाया वतसिलुर रहम, अपने रिश्तेदारों का खूब ख्याल करो। चार चीज, अब देखिए इसके अंदर ना तहज्जुद है, ना इसके अंदर वो अवाबीन है, ना इसके अंदर इतना पढ़ो है, ना इसके अंदर पाकिस्तानी मंसूरा है, ना वज़ाइफ की किताब है जी, ना बड़े बड़े तस्बीहां हैं, ना माले, ना कोई, चार चीजें। और ये मेरा आपके तो कलाम नहीं है ना, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चार चीजें बताए, किस पर फरमाए, कैसा करना या रसूलल्लाह जन्नत में, हुज़ूर फरमाइए चार कर ले तो जन्नत में चले जाएगा, चार कर ले जन्नत में चला जाएगा। इस्लाम अल्लाह से, अल्लाह ताला से ताल्लुक और क्या कहते हैं बंदों से ताल्लुक की बुनियादी चीजों को कंपलसरी कर दिया। इस्लाम में वही चीजें कंपलसरी है जो फर्ज कहते हैं, जिसको हम फर्ज कहते हैं ना, फर्ज रोजे, फर्ज ज़कात, फर्ज नमाज, यही चीजें कंपलसरी है। इसके बाद बंदे को चाहिए कि वो ज्यादा से ज्यादा ताकत लगाए अपनी स्पेशलिटी के अंदर, अगर वो इकोनॉमी का माहिर है तो उसके अंदर आगे बढ़ जाए, अगर वो डिफेंस में काम करता है, अगर वो पुलिस में काम करता है, अगर वो स्टूडेंट है, अगर वो ताजर है, तो जिस फील्ड में है उस फील्ड में ताकत लगा दे जी। इससे होगा क्या, जितने आपके अंदर सलाहियत बढ़ेगी उतना ज्यादा आप इंसान को फायदा पहुंचाए। जो डॉक्टर है अब वहां पर ऑपरेशन करना है, मरीज क्यू में बैठे हुए हैं और डॉक्टर साहब चार रकात क्या कहते हैं पहले सुन्नत पड़े ईशा की, सुन्नत है मुअक्कदा, उसके बाद चार रकात फर्ज पड़े, थोड़ी देर तिलावत कर लिए कुरान की, एक पौ बारह कुरान की तिलावत कर लिए, उसके बाद चार रकात फर्ज के पढ़ लिए, फिर उसके बाद दो रकात सुन्नत पढ़ लिए, दो रकात नफिल पढ़ लिए, फिर उसके बाद तीन रकात विदर पढ़ लिए, फिर उसके बाद बुजुर्गों का तरीका है विदर के बाद भी एक दो रकात पढ़ लिए, फिर थोड़ी देर दुरूद शरीफ पढ़ के दुआ करके उठ के गए, सही है ये। माशाल्लाह मैं सुन्नतों के खिलाफ नहीं कह रहा हूं, जिनके पास अब फॉरन ड्यूटी नहीं है वो ज्यादा से ज्यादा इहतमाम करें, सुन्नतों का इहतमाम करें, कुरान की तिलावत करें, इल्म हासिल करें, वक्त को बचाएं, बिल्कुल करें वो लोग। लेकिन मैं बता रहा हूं आपको,
इस्लाम ने जिन चीजों को कंपल्सरी किया है वो कंपल्सरी है, उसके अलावा चीजें जो है आप अपने तखस्सुस के अंदर मेहनत करें उसमें आगे हो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसीलिए इन पर कभी अमल भी किए कभी छोड़ भी दिए। अब ये जो सुन्नत मुअक्कदा है इसका भी मसला सुन लीजिए। सुन्नत मुअक्कदा अगर आपको कोई जरूरी काम है तो तर्क कर सकते हैं, गैर काम जरूरी नहीं है। जी दोस्त ठहरे हुए हैं खेलने जाना है, इस वक्त मगरिब की नमाज पढ़ के सुन्नत नहीं पढ़ के निकल गया, नहीं गुनाह होगा, गुनाह होगा। जी शादी में जाना है, तफरी में जाना है, होटल को जाना है, जी व्हाट्सएप देखना है, फेसबुक देखना है, क्रिकेट का मैच शुरू हो रहा है, लिहाजा सुन्नत छोड़ दिए और निकल गए, नहीं गुनाह होगा। ये सुन्नत मुअक्कदा है, जो सुन्नत मुअक्कदा है उसका एहतमाम करें। पेशेंट बेड पे पड़ा हुआ है, भाई पुलिस स्टेशन में ठहरा हुआ है, नहीं आप सुन्नत छोड़ के जा सकते, समझ में आ गई बात, अब छोड़ सकते हैं आप। उसको सुन्नत कहा क्यों गया? इसीलिए कहा गया कि और अगर जरूरी काम आपके पास है, कल सुबह में आपके फाइनल एग्जाम है, अब सुन्नतों पे सुन्नतें पढ़ रहे हैं, नहीं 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 फाइनल एग्जाम है तो अब आप सुन्नत तक करके आप अपना पहल करने में लगा दीजिए। वो जो तालीम हासिल करेंगे वो अल्लाह तबारक व तआला के पास मकबूल भी है, फरिश्ते पर भी बिछाएंगे और अल्लाह ताला कबूल भी करेगा उसको, अल्लाह ताला कबूल करता है। साइंस पढ़े, इंजीनियरिंग पढ़े, जो पढ़ते हैं पढ़े, ये जो कंपल्सरी है जिसको छोड़ा नहीं जा सकता वो बयान कर दिया गया। अगर बंदा अपनी लाइफ में सीरियस हो और जो फराइज है उस पर अमल कर लिया तो कामयाब हो गया। ये मेरा जुमला नहीं है, आगे हुजूर का जुमला है। हजरत तलहा बिन उबैदिल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि जा रजुल इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक शख्स हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ। मिन अहली नजद, नजद स्टेट है ना सऊदी के अंदर, पांच स्टेट है ना, हिजाज है, नजद है, इस तरह से स्टेट से जैसा हमारे यहाँ आंध्र प्रदेश कर्नाटक है ना, इस तरह से। तो नजद स्टेट से एक आदमी आया हुजूर के पास, मदीना आया, बहुत दूर लंबा सफर तय करके आया, काफी बड़ी उम्र का आदमी था। युस्मा दबी सौती ही वला युफ़क़हु मा यक़ूल, जी फरमाते हैं कि बूढ़ा आदमी था और उसके आवाज बराबर नहीं निकलता था, सीने का आवाज इस तरह से ज्यादा, देखने बिल्कुल खेड़े गांव से जो लोग आते हैं उनकी आवाज बराबर समझ में नहीं आता, बूढ़ा आदमी। वो सहाबी कहते हैं कि उसके सीने में से आवाज आ रही थी और उसके आवाज में समझ में नहीं आ रहा था क्या कह रहा था। हत्ता इदा दना, फिर वो आदमी जब करीब आ गया, फइदा हुवा यसअलु अन इस्लाम, वो शख्स करीब आया और पूछने लगा कि या रसूल अल्लाह इस्लाम क्या है, इस्लाम के बारे में पूछ रहा था, या रसूल अल्लाह इस्लाम के बारे में बताइए क्या चीज है ये इस्लाम, क्या करना होता है इस्लाम के अंदर। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाए, खमसु सलावातिन फिल यौम वल लैला, अब इस्लाम समझा रहे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर अकरम से पूछेगा इस्लाम समझाइए ना, मैं इस्लाम पे अमल करना चाह रहा हूं। अब हमारे पास कैसा होता ना कि भाई अगर कोई नौजवान पहले इस्लाम पूछने के लिए पहुंचे तो पहले उसको बोलते ये पैंट शर्ट उतार के कुर्ता पैजामा पहन, यहां से शुरू होता हमारा इस्लाम जी। मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां से शुरू नहीं किए, मान अल्लाह मैं बता रहा हूं कि इन चीजों को कम नहीं बताना चाह रहा, लेकिन जिसको इस्लाम ने जरूरी करार दिया उसको जरूरी करार दो, जिसको एक्स्ट्रा करार दिया उसको एक्स्ट्रा करार दो। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब तारीफ दे रहे हैं, फरमाते हैं या रसूल अल्लाह इस्लाम क्या है, हुजूर फरमा रहे हैं खमसु सलावातिन फिल यौम वल लैला, पांच वक्त की नमाज तुझ पर जो कंपलसरी है ये पढ़ना है, ये इस्लाम है, इसको नहीं छोड़ सकते, इसको कंपलसरी है, इस्लाम समझा रहे हैं। फरमाए खमसु सलावातिन फिल यौम वल, सुबह शाम के औकात में 24 आवर्स में पांच नमाज तुझ पर फर्ज है। فقال هل علي غيرها, अब सवाल थी मैं जो बात पीछे बता रहा था ना उसकी क्लैरिटी आ रही। वो शख्स पूछता या रसूल अल्लाह ये पांच नमाजों के अलावा भी कोई नमाज है जी, अब ये सुनन है, नवाफिल है, अवाबीन है, चार है, तहज्जुद है, ये सवाल हो रहा है या रसूल अल्लाह ये जो पांच बता रहे हैं फर्ज, फजर के दो फर्ज है, जुहर के चार फर्ज है, असर के चार, मगरिब के तीन और ईशा के चार, या रसूल अल्लाह ये जो पांच वक्त की नमाज आप बयान कर रहे हैं इसके अलावा भी कोई नमाज है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ला, इसके अलावा कोई कंपलसरी नहीं है, इल्ला अन ततवा, हां तू अपनी तरफ से पढ़ता है तो और पढ़ो, पढ़ने पे वो नहीं है पढ़ो, मगर ये है कि कंपलसरी नहीं की गई है, कंपलसरी नहीं किया गया, लाजिम नहीं किया गया, इल्ला अन ततवा, हां तू अगर अल्लाह के करीब होना चाहता है तो और पढ़ना, वहां से जितना पढ़ेगा उतना ज्यादा तुझे फायदा होगा, कंपलसरी तो पांच है बस, इनके अलावा कोई नहीं। फिर उसके बाद वो शख्स सवाल करता
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وصيام رمضان، پھر حضور فرماتے ہیں آگے اسلام سمجھا رہا ہے، پہلے فرمایا نماز پانچ وقت کی، اس کے بعد فرمایا رمضان کے روزے، یہ رمضان کے روزے فرض ہے، رمضان کے روزے جب کہے تو وہ شخص پوچھتا ہے حل علی یا غیر، یا رسول اللہ اس کے علاوہ بھی کوئی روزے کمپلسری ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا الا ان تطوع، اس کے علاوہ کوئی روزہ تیرے اوپر کمپلسری نہیں ہے، مگر ہاں اگر تو اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہے تو اور رکھ، پیر کا روزہ رکھ، منگل کا رکھ، عاشورا کا رکھ، عرفہ کا روزہ رکھ، اور کون کون سے روزے رکھتے ہیں جی، شب معراج کا روزہ رکھ، لیلۃ البراء شب برات کا روزہ رکھ، اور کیا روزے تو رکھنا رکھ، نقل روزے اپنی طرف سے، کمپلسری صرف رمضان کے روزے۔ پھر اس کے بعد وہ شخص سوال کرتا جی حل علی غیرها الا ان تطوع، ثم وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاه، حضرت طلحہ کہتے ہیں پھر اس کے بعد حضور اپنی طرف سے اس کو تیسری بات بتائے کہ اس کے اوپر زکات فرض ہے، زکات فرض ہے۔ تو پھر وہ شخص پوچھتا ہے یا رسول اللہ یہ مین زکات نکال دینے کے بعد پھر الگ سے کوئی فرض ہے؟ تو فرمایا نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے لا الا ان تطوع، زکات جب تو نکال دیا تو یہ تیرے فائنانشل ذمہ داری فرض ادا ہو گئی، اب اس کے بعد تیری مرضی، آگے نکالتا ہے نہیں نکالتا ہے تیرے مرضی، اللہ کے قریبوں نے نکالنا ہے تو نکال۔ قال فأدبر الرجل، اب فرماتے ہیں صحابی رسول کہ پھر وہ شخص پلٹ کے جانے لگا، سوال کر لیا کیا فرمایا حضور، پانچ وقت کی نماز، رمضان کے روزے اور زکات، یہ اسلام سمجھا دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، وہ شخص پلٹ کے جانے لگا۔ ابھی حج کی بات نہیں ہے، کیونکہ حج سب پہ فرض ہوتا ہے، جس پہ فرض ہوا اس کے لیے ہوا، جس کے لیے نہیں ہوا، جس کے پاس پیسہ نہیں ہے اس پہ تو فرض ہی نہیں ہوگا۔ تو اب یہ تین بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم سمجھا دیے، فأدبر الرجل، وہ آدمی پلٹ کے جانے لگا، جانے لگا وہ آدمی، وہ یقول، یہ بولتے ہوئے پلٹ کے جا رہا تھا، والله لا ازيد على هذا ولا انقص، وہ شخص کہتا ہے اللہ کی قسم نہ اس، یہ جو حضور جو ابھی بتا دیا نا، پانچ وقت کی نماز، رمضان کے روزے اور سال میں ایک مرتبہ زکات، وہ شخص کہتا ہے اللہ کی قسم نہ اس سے بڑھ کے ایک کام کروں گا نہ اس میں کم ہونے دوں گا۔ یہ اسلام سیکھ کے پلٹ کر جا رہے ہیں۔ اب دیکھیں میں جو الفاظ بولا، بہت سارے لوگ کو اسی وقت خیال آ گیا کہ یہ بولے تھا یہ مولانا کیا کر رہا ہے، یہ لوگوں کو ہٹا رہے تو نہیں اسلام سے؟ نہیں ہٹا رہے نہیں، یہ حضور کے سامنے واضح ہوئی ہے جی، کیا فرما رہے ہیں؟ اب میں یہ اس پہ زور کیوں دے رہا ہوں، یہ بات کیوں سمجھا رہا ہوں، اس لیے زور دے رہا ہوں، ہمارے پاس نوجوان یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی دین کا کام کرنا ہے تو مطلب سب چھوڑ چھاڑ کے پھر جماعت میں نکل جاؤ جی، اور وقت لگا دو اور چھوڑ دو، اور گھر کو چھوڑ دو، اور بچوں کو چھوڑ دو، اور کچھ چھوڑ دو۔ نہیں نہیں میرے بھائی، ایسا نہیں ہے۔ ہاں آپ کریں، آپ کے پاس ایکسٹرا ٹائم ہے آپ لگائیں، دین کے لیے ایکسٹرا ٹائم لگائیں، آپ کے پاس ایکسٹرا ٹائم ہے آپ قرآن پڑھیے، ایکسٹرا ٹائم ہے نمازیں پڑھیے، ایکسٹرا ٹائم ہے سفر کریے، زیارتوں، کیا آپ کو کرنا ہے ایکسٹرا ٹائم میں کریے، لیکن لائف کے اندر ماں باپ صحیح ہے ان کا پہلے فرض ہوتا، کمانا ہے اس سے متعلق اسٹڈی، اپنے لائف کے اندر سیریس ہو جاؤ، سیریس ہو جاؤ۔ جو کمپلسری چیز اللہ تعالیٰ نے اسلام میں دیا ہے وہ بہت آسان ہے، دن کے پانچ نماز ہے، رمضان کے روزے ہے، اور سال میں ایک مرتبہ زکاۃ ہے۔ اگر اتنا تم کر لو، باقی اپنی لائف سیریس گزارو تو کامیاب ہو جاؤ۔ جب یہ شخص یہ بولا، پلٹ کے جاتے ہوئے یہ شخص الفاظ ہو رہا ہے اللہ کی قسم نہ اس سے بڑھ کے کچھ کروں گا نہ اس میں کچھ کم ہونے دوں گا، جب یہ الفاظ کہتے ہوئے پلٹ کر گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے افلح ان صدق، اگر یہ تو بول رہا ہے اس پہ عمل کر لیا تو کامیاب ہو گیا، خلاص کامیاب ہو گیا۔ اگر پانچ وقت کی نماز کی پابندی کر لیا، رمضان کے روزے رکھ لیا اور زکات دے دیا، اس کی باقی لائف میں اپنے سیریس رہ گیا جی، اگر اتنا کرنے میں وہ کامیاب ہو گیا تو وہ کامیاب ہو گیا، کامیاب ہو گیا۔ لائف یہ شیطان کا بڑا حربہ رہتا، شیطان کا بڑا حربہ رہتا، میں ہمیشہ کہتا ہوں یہ بات، بار بار دہرا ہوں، بزرگان دین کی لکھی ہوئی، میری اپنی بتائی ہوئی بات نہیں، اور اللہ والوں نے یہ بات لکھا ہے کہ شیطان کیا کرتا ہے کہ دین کا تصور ہوتا نا، اس کو بڑا بنا دیتا، اتنا بڑا بناتا ہے کہ پھر انسان یا وہ کرتا ہی نہیں یا کبھی کر کے چھوڑ دیتا۔ جیسا قرآن پڑھنا ہے تو قرآن پڑھنا ہے تو شیطان کیا کرتا ہے، اس کو بڑا بنا دیتا ہے، قرآن پڑھنا ہے نہیں نہیں یار آج تو مووی دیکھ لیا، آج نہیں، آج میں قرآن پڑھنا ہے، آج تو مووی دیکھ لیا ہم نے تو آج تو قرآن پڑھنا نہیں ہے، تو پھر کرنا کیا ہے؟ تو ایسا کرتے ہیں کل نہیں، جمعہ کا دن اچھا ہے، جمعہ کے دن میں فجر کی نماز پڑھو،
उठूंगा और पानी भी नहाऊंगा और अच्छे कपड़े पहन के इहतमाम से जानवाज बिछा के पाबंदी से उसके बाद रोजाना पाबंदी करूंगा उसकी जी। फिर एक सिगरेट पी लेता, सिगरेट पी लिया तो कुरान पढ़ना, फिर उतना इहतमाम था वो कुरान पढ़ने का टाइम आता ही नहीं, समझ रहे, वो आ ही नहीं देता, जिक्र करना है अल्लाह वो टाइम आ ही नहीं देता, नमाज को जाना है कल से परसों से इहतमाम से अच्छा अच्छी तैयारी करके मिसवाक करके वो कर उसको बड़ा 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 बनाता, वो आ ही नहीं देता। और अगर कोई बंदा आ गया तो फिर शैतान देखो दूसरा गेम खेलता उसको, अगर कोई बंदा ये सारे दीवारें प्लान के अंदर आ गया ना पूरा ठीक है चलो मिसवाक करना है कर लिया, ताजा कप फ्रेश कपड़े पहनना है पहन लिया, पानी नहाना है नहा लिया, सब पूरा करके अगर मस्जिद को आ गया तो उसको बोलता है कि मस्जिद को आए तो अब ऐसे ही निकल जाते क्या, अब अगर मस्जिद को आए तो फिर सुन्नतें पढ़वाता, फिर फर्ज पढ़वाता, फिर नफिल पढ़वाता, फिर कुरान पढ़वाता, फिर दुरूद सुनवाता, फिर बयान सुनाता, फिर शब-ए-दारी कराता, इतनी इबादत कराता कि एक मरतबा तो निकलता बड़ा स्पिरिचुअल महसूस करता अपने आप को, आज की रात कितनी अच्छी गई, पूरी रात अल्लाह को पुकारते रहा इबादत करते रहा, दूसरे दिन सोचता फिर जाओ कॉलेज में नाका हो जाता, अब्बा अम्मी नाराज हो जाते, दुकान नहीं पहुंच सका टाइम पे, जॉब पे टाइम पे नहीं पहुंचा, फिर जाओ, नहीं नहीं शैतान पहले रोकता और अगर रोकने से बंदा नहीं रुका तो उसको इतना घुसा देता, बोलता याद दिला देता शेख अब्दुल कादिर जिलानी फजर की क्या कहते हैं इशा की वजू से फजर का नमाज पढ़ देते, पूरी रात नमाजें पढ़ दूसरे दिन कमर दर्द हो जाती, रात की नींद नहीं की, नहीं कर सकते दोबारा, तो ये शैतान की हरबे रहते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चीजों को कंबल से लिया ऐ नौजवान उनको पकड़ लो अपनी जिंदगी के अंदर, एक्स्ट्रा हो सकता है करो नहीं हो सकता है छोड़ो फिक्र मत करो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पांच वक्त की नमाज इसमें कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, पांच वक्त की नमाज में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, कुछ हो जाए ये नमाजें तो पढ़ूंगा, लास्ट मोमेंट पे दाखिल होऊंगा पढ़ूंगा और जल्दी निकल जाऊंगा मगर पढ़ूंगा, पांच वक्त की नमाज की पाबंदी करो, रमजान के रोजे रखो, ज़कात तुम्हें बताया ये अरकान इस्लाम जो है ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, इकामुस सला इताउस ज़का सौम रमजान हज्जुल बैत मन इस्तता अलैहि सबीला, ये इस्लाम की जो फाइव पिलर्स है बस इसको मजबूती से पकड़ लो, बाकी लाइफ में फुर्सत मिले एक्स्ट्रा कर लेना, फुर्सत नहीं मिले तो अपनी सीरियस लाइफ में लगे रहना, समझ में आ रही बात, छोड़ के आगे नहीं बढ़ना, छोड़ के आगे नहीं बढ़ना। इस फसल से मुताल्लिक आखिरी हदीस, आखिरी हदीस हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं ان اعرابيا اتى النبي صلى الله عليه واله وسلم, अब देखिए एक वाकया नहीं हो रहा ये बार बार हो रहा और इत्तेफाक ऐसी है कि आज के तीनों हदीस बुखारी और मुस्लिम दोनों में है, मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। आखिरी हदीस हजरत अबू हुरैरा رضی اللہ تعالی عنہ रिवायत फरमाते हैं कि ان اعرابيا اتى النبي صلى الله عليه واله وسلم, जी एक शख्स आया, एक अराबी एक गंवार, अराबी कहते हैं गांव वाला गंवार, एक गंवार आदमी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ और हाजिर होकर पूछने लगा या रसूल अल्लाह दुल्लनी अला अमल इदा अमिलतुहु दखलतुल जन्नत, या रसूल अल्लाह एक ऐसा काम मुझे बता दीजिए जिसको मैं अमल कर दूं और जन्नत में चले जाऊं, आसान सारा रूट पे हाईवे पे सीधा जन्नत में चले जाएंगे बोलो जी, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वैसे ही हाईवे सीधा बता दे रहे ऐसे चले जाओ आसान बता रहे, दिमागों में बिठा लो दीन आसान है, दीन आसान है, मुस्तफा का फरमान है दीन आसान है, हम उसको डिफिकल्ट बनाते बैठते हैं, हम मौलाना लोग जो है ना मौलाना लोग हम लोग अपन बैठ के उसको और मुश्किल बनाते रहते हैं, हुजूर तो ऐसा हाई है नहीं सीधा जन्नत में जाने की, फरमा रहे दुल्लनी अला अमल इदा अमिलतुहु दखलतुल जन्नत, एक ऐसा काम बताइए कि मैं अमल कर लूं तो जन्नत में चले जाऊं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तअबुदिल्लाह ला तुशरिक बिही शैया, अल्लाह की इबादत करो और किसी को शरीक मत करो, व तुकीमस सला फरमाते हैं दूसरी चीज क्या, पहली बात अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत करो, दूसरी चीज नमाज कायम करो, व तुकीमस सलातल मक्तूबा, अब यह और क्लैरिटी के साथ है वो जो फर्ज नमाज है उसको उसकी पाबंदी करो, और क्लियर हो गया मैं जो अल्फाज कह रहा हूं ये मेरे अल्फाज नहीं है ये हुजूर का फरमान है, व तुकीमस सलातल मक्तूबा फर्ज जो नमाज है उसमें नाखा नहीं होने देना, पूरी जान लगा देना कि पांच वक्त की नमाज में तो नाखा नहीं होने दूंगा, इसकी पाबंदी करो, वह तू अद्दी ज़कात अल मफ़रूज़ा अपने माल में से वो
کمی نہیں آنے دوں گا۔ وَتَصُومَ رَمَضَان، چوتھی چیز فرماتے اور تو رمضان کے روزے رکھ لے، بس اتنا بیان ہو گیا، یہ اسلام بیان ہو گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اسلام بیان ہو گیا۔ اللہ کی عبادت کرو، کسی کو شریک مت کرو، نماز قائم کرو۔ ہم بتائیں نماز قائم کرنے سے بندے کا مولا کا کنیکشن مضبوط رہتا ہے۔ وَتُؤَدِّ الزَّكَاۃ، زکات نکالو، یہ زکات نکالنے سے بندے بندوں کا کنیکشن صحیح رہتا ہے۔ چوتھا فرمایا وَتَصُومَ رَمَضَان، رمضان کے روزے رکھو، روزہ رکھنے سے اندر کا انسان زندہ رہتا ہے، انسان زندہ، میرے کو کھا لینا ہے، میرے کو کھا لینا ہے، یہ جو رہتا ہے نا، میرے کو نہیں کھانا ہے، اور دوسرے بھوکے کا خیال رکھتا ہے، اس کے اندر ہیومینٹی جاتی، انسان بنتا ہے، انسان روزہ رکھنے سے انسان بنتا ہے۔ اور جو روزہ کے طرف جس کی توجہ نہیں رہتی ہے، اس کی انسانیت کم، جانور بن زیادہ آ جاتا ہے، اس کے اندر حیوانیت زیادہ ہوتی، میں کھاؤں، میں سوچاؤں، میرے لے لوں، میں دوسرے کا سوچتا نہیں، روزہ دوسروں کے بارے میں سوچنے اور خود کو کنٹرول کرنے کی طاقت دیتا۔ تو اب چار چیزیں بتائیں، یہ چار چیزیں بتا کر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ چار چیزیں بتا دیے اسلام کے بارے میں، تب وہ شخص سوال کہتا ہے، جو شخص سوال کیا نا، وہ شخص کہتا ہے والذی نفسی بیدی لا ازید علی ہذا، بس اتنا لفظ کہا، کیا کہتا ہے، اس کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، جس کے قبضے میں ہماری جان ہے، اللہ، یعنی اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اس سے زیادہ تو میں عمل نہیں کرنے والا ہوں۔ یہ شخص کیا کہہ رہا ہے، متفق علیہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے جی۔ یہ بڑا مسئلہ ہے، یہ بڑا مسئلہ ہے کہ اسلام جیسا ہے ویسا بیان کرنا بہت مشکل ہے۔ فتوے لگا دیتے لوگ فتوے لگا دیتے، مگر فتووں سے ہم نہیں ڈریں گے انشاءاللہ تعالی، جو ہے وہ بیان کریں گے۔ آگے تھوڑا سا چھوٹا سا ایکسپلین اور ایک دوں گا میں آپ کو۔ اب دیکھیں کہ اسلام میں کیا فرما رہے حضور، چار چیزیں بتائیں، شرک نہیں کرنا، صرف اللہ کی عبادت اور شرک نہیں کرنا، نماز کی پابندی، روزے کی پابندی، زکات کی پابندی، چار چیزیں بتا دی۔ جب حضور چار چیزیں بتا دی، اب شخص کیا کہہ رہا ہے، والذی نفسی بیدی لا ازید علی ہذا، اس کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اس سے بڑھ کے میں کوئی عمل نہیں کروں گا، اب اس سے بڑھ کے نہیں کرنے کی قسم کھایا، اتنا ہی کروں گا۔ فلما ولا، پھر وہ کہنے کے بعد جب وہ آدمی پلٹ کے، اب اس کی بات ہو گئی کمپلیٹ، وہ جانے لگا، فلما ولا، جب وہ آدمی پلٹ کر جانے لگا، قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے، من سرہ ان ینظر الى رجل من اہل الجنة فلینظر الى هذا، جو چاہتا ہے، جس کو اس بات کی خوشی ہے کہ کوئی جنتی انسان کو دیکھنا چاہتا ہے، اس کو دیکھ تو جنتی جا رہا ہے، ضمانت دے دی، گارنٹی دے دی۔ یہ چار چیزوں پہ اگر کوئی پابندی کر لیتا ہے، پابندی پابندی ہوتی ہے، میں کیا بتایا، پابندی پھر پابندی ہوتی ہے، نماز کو پکڑنا تو پھر پکڑ لینا، روزے کو پکڑے تو پھر پکڑنا، صدقہ خیرات کو پکڑے تو پھر پکڑ لینا، اس میں کمزوری نہیں آنے دینا، اس کے بعد باقی اپنی لائف میں سیریس ہو جاؤ اور آگے بڑھتے چلے جاؤ۔ یہ دنیا، اسلام دنیا میں کمزور ہونے کا نام نہیں ہے، دنیا پہ ڈومینیٹ کرنے کا نام، اسلام ڈومینیٹ کرنے کا نام۔ اب دیکھیے یہ شخص کہہ رہا ہے کہ عبادتوں کے مسئلے میں میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کرنے والا ہوں، حضور اس کو گارنٹی دے رہے ہیں، صحابہ کہہ رہے ہیں جنتی کو دیکھنا ہے تو دیکھ لو، یہ جنتی جا رہا ہے، یہ جنتی جا رہا ہے۔ اب سوال یہ ہوتا کہ پھر یہ شیخ عبد القادر الجیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ پوری پوری رات نمازیں پڑھنا، 40 سال تک عشاء کی نماز سے فجر کی نماز تک نمازیں پڑھنا، یہ سیدنا خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ 20 سال تک روزانہ دن میں ایک قرآن رات میں ایک قرآن پڑھتے تھے، اجالے میں مکمل 30 پارے پڑھتے تھے، پھر اندھیرے میں 30 پارے پڑھتے تھے، ڈیلی 20 ایئرز تک، 20 سال تک۔ یہ پھر کیا ہے، ابراہیم بن ادہم کی عبادتیں ویسی، وہ بزرگ کی عبادتیں ایسی، پھر یہ اولیاء اللہ تو اس سے ایکسٹرا کر رہے تھے۔ میں آپ کو بتا دوں، اللہ تعالیٰ ہر کام کے لیے الگ انسان کو پیدا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کسی کو پیدا کیا کارپینٹر کا کام کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کسی کو پیدا کیا لوگوں کا علاج کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کسی کو پیدا کیا وکالت کر کے مظلوموں کو عدالت سے ان کا حق دلانے کے لیے، اللہ تعالیٰ کسی کو پیدا کیا تاکہ وہ پولیس بن کر کرائم کو کنٹرول کر سکے، لوگوں کو راستے پر گائیڈ کر سکے، اللہ تعالیٰ کسی کو بنایا لوگوں کو وقت دینے کے لیے، لیڈرشپ کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کسی کو بنایا اسپریچول لیڈنگ کے لیے، اللہ تعالیٰ ہر انسان کو الگ کام کے لیے بنایا اور ہر ایک کو موقع دیا ہے کہ اے بندے تو انجینئر ہے، تو انجینئرنگ میں خدا کو پا سکتا ہے،
तू डॉक्टर है, तू लोगों के इलाज करने में खुदा को पा सकता है। ये जो चीजें बता रहे हैं, पांच वक्त की नमाज, फर्ज रोजों का इंतजाम, फर्ज ज़कात का इंतजाम, ये जो चीजें बता रहे हैं, ये सब पर फर्ज है। ये वली पर भी फर्ज है, डॉक्टर भी फर्ज है, इंजीनियर पे भी फर्ज है, वकील पे भी फर्ज है, जी आईटी प्रोफेशनल पे भी फर्ज है, हजाम पे भी फर्ज है, जी तरकारी बेचने वाले पे भी फर्ज है। इससे किसी को छुटकारा नहीं है। ये कर देने के बाद बाकी अपनी लाइफ के अंदर जो जितना इंसान को सर्विस देगा अल्लाह को खुश करने के लिए, इलाज करता है, एक डॉक्टर रहता है, इलाज करता है, इलाज में उसका टारगेट सिर्फ पैसा होता है, वो हजार लोगों को शिफा देकर कयामत के दिन दोज़ख में जाने वाला है। जी एक पुलिस वाला रहता है, पुलिस क्या है, इतनी मुकद्दस नौकरी है पुलिस की, मुकद्दस लफारी लिखना होगा, इतनी मुकद्दस बरकत वाली, इतनी जबरदस्त नौकरी है, औलिया अल्लाह बन सकते हैं पुलिस की नौकरी करते हुए। इंसान की जिंदगियों को सेव करना, क्राइम को रोकना, अच्छाई को बढ़ाना, अगर सही ढंग से पुलिस की नौकरी करते, अल्लाह को राजी करने के लिए अगर पुलिस अपने मनसब का सही इस्तेमाल करके इंसान को सर्विस देता है, उसको अल्लाह की विलायत और जन्नत में आला मुकाम पुलिस स्टेशन से मिल जाता है। समझ में आ रही बात, जो जिस फील्ड में है उसको उस फील्ड में मौला मिलेगा, अल्लाह मिलेगा, जन्नत मिलेगी। ये जो बता रहे हैं ये सब पे कंपल्सरी। अब ये जो बुजुर्गान दीन रात रात बैठ के इबादतें करते, दिन दिन इबादत कर देते, अल्लाह उनको पैदा उसके लिए किया, अल्लाह उनको रूहानी गाइड के लिए पैदा किया है, स्पिरिचुअलिटी के लिए पैदा किया है, अल्लाह उनको मुर्शिद बनाने के लिए पैदा किया है। सो उनका काम वो है। अब अगर कोई हदीस का जो स्पेशल आदमी है, जो इल्मुल हदीस पढ़ने वाला है, अगर वो हदीस छोड़कर लोगों की दवा देने के लिए बैठ गया तो सही होगा। जी पुलिस वाला अपनी नौकरी छोड़कर दवाखाने में अगर मस्जिद में आके अगर बैठ गया तो सही होगा। इंस्पेक्टर साहब लोग से नहीं मिल सकते, क्यों, नमाजें पढ़ रहा है इंस्पेक्टर साहब, चलेगा ये? अल्लाह कयामत के दिन ठहरा के पूछेगा, मैं तो तेरे ऊपर पांच नमाजें फर्ज किया था, बाकी मैंने तुझे पुलिस वाला बनाया था, बता तू अपनी जिम्मेदारी अदा किया या नहीं अदा किया? समझ में आ रही बात? ड्राइवर से पूछेगा उसके ड्राइवर के बारे में, डॉक्टर से पूछेगा उसके डॉक्टरी के बारे में। जो जिस भी अल्लाह ताला हर काम के लिए इंसान को, किसी को भी इंसान बेकार, अल्लाह ताला किसी इंसान को बेकार नहीं पैदा किया, हर एक को एक काम के लिए पैदा किया। और ये जो बताया गया है ये सब पे कंपल्सरी, सब पे, इससे किसी को छुटकारा नहीं। हाँ एक्स्ट्रा टाइम मिल जाए खूब इबादत करो अल्लाह ताला की, नमाजें पढ़ो, तहज्जुद पढ़ो, बाबी पढ़ो, कुरान पढ़ो, तस्बीहां पढ़ो, वजीफे पढ़ो, क्या क्या पढ़ना है पढ़ो, मत जाओ फेसबुक पर और व्हाट्सएप पर और यूट्यूब पर और टीवियों के सामने, वक्त बर्बाद मत करो, दोस्तों के साथ चबूतरों पर ग्राउंड पर वक्त जाया मत करो, खेलो तो सीरियस खेलो या फिर वापस आ जाओ। जी मेहनत करो किसी भी मैदान में, खेल में, काम में, प्रोफेशन में, जिसमें भी करो सीरियस करो। जी डॉक्टर मुस्तफा महमूद है, बड़े अल्लाह वाले आलिम गुजरे, इंतकाल हो गया चार पांच साल पहले, उनका इंतकाल हो मिस्र के, बहुत बड़े आरिफ बिल्लाह थे डॉक्टर मुस्तफा महमूद। वो बताते हैं अगर आपको जिंदगी गुजारना है तो इस्लाम जो हुक्म देता है, हमेशा अपनी जिंदगी में जो करो तो सीरियस करो, रिश्ते निभाओ तो जम के निभाओ, ठीक, सीरियसनेस के साथ करना, ये करे छोड़ दिए, वो करे छोड़ दिए, नहीं ये करे छोड़ दिए नहीं, खेलो तो जान लगा के खेलो, नमाज पढ़ो तो पूरा दिल लगा के नमाज पढ़ो। ठीक, जो अपने लाइफ में अगर आपको कोई टारगेट तक अचीव करना है, कोई टारगेट अचीव करना है, ठीक, मंजिल की तरफ आगे बढ़ना है, अगर लाइफ में सक्सेस चाहते हैं, कामयाबी चाहते हैं, और अल्लाह ताला इंसान को बनाया ताकि दुनिया में कामयाब होना है हमको, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। दुनिया फेल हो गई तो हो गई, आखिरत नहीं नहीं नहीं, ये इस्लाम की तालीम नहीं है। इस्लाम की तालीम है ये वर्ल्ड में भी कामयाब होना, उस वर्ल्ड में भी कामयाब होना। रब कुरान की आयत है, मेरे अल्फाज नहीं, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, ऐ अल्लाह हमको इस दुनिया में कामयाबी दे, और फिर आखिरत हसना, और आखिरत में भी कामयाबी दे। समझ में आ रही बात? इस लाइफ को ऐसे ऐसे से गुजार लिए, थोड़े दिन ये करे छोड़ दिए, थोड़े दिन वो करे छोड़ दिए, दिल लगे करे छोड़ दिए, नहीं नहीं, सीरियस होना अपनी लाइफ के अंदर। अल्लाह ताला ने आपको किस काम के लिए बनाया, सोच लो, हो सकता आप रियल एस्टेट वाले हो,
हो सकता आप ड्राइवर हो सकता आप वकील हो सकता आप कुछ भी हो, अपने प्रोफेशन में कमजोरी नहीं आना, खूब अच्छी सर्विस देना इंसान को अल्लाह के खातिर, अल्लाह के खातिर नीयत ये दिल मौला से जुड़ा हुआ रहना और करना बंदों के लिए काम जे अल्लाह के खातिर अल्लाह की मोहब्बत में अल्लाह को राजी करने के लिए अपने प्रोफेशन के जरिए इंसानों को जितना फायदा पहुंचा सकते हैं पहुंचा दो। ये चार चीजों को कंपलसरी अपने साथ रखते हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इंट्रोडक्शन दी है, बस इतना कर लो जन्नत तुम्हारी यकीनी है, एक्स्ट्रा टाइम मिल जाए तो फिर बहुत कुछ करना हो। क्लियर है ये बात जी? उम्मीद के मैं खासतौर पर नौजवानों से कह रहा हूं, नौजवानों से जो अभी अपने लाइफ में कुछ करने आगे बढ़ रहे हैं, आप सीरियस हो, और ये सीरियस लेना ही इस्लाम है। और ये जो बता दिए ना पिलर्स है इस्लाम, इस्लाम के जो पांच पिलर बता दिए, ये पिलर्स में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, इस्लाम के पिलर्स में कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, इसकी पाबंदी करते हुए अपनी लाइफ में सीरियस हो जाओ। अल्लाह ताला ये दुनिया बनाया नहीं तुम्हारे लिए, और जन्नत जन्नत में अल्लाह को रहना नहीं है, जन्नत में अल्लाह को रहना नहीं है, और ये जमीन पे ये पानी नदी महल गाड़ी बोट ये अल्लाह को अपने खुद रखने के लिए नहीं बनाया जी। देखो इतनी बड़ी मस्जिद है, इतनी बड़ी मस्जिद में फैन लगा के अल्लाह को हवा की जरूरत, कुछ बनाया है इंसान तेरे लिए बनाया। सीरियस हो जा अपने लाइफ के अंदर और सक्सेस को अचीव करने, यही इस्लाम है। दुनिया में भी गलबा और कामयाबी हासिल करना और आखिरत में भी कामयाबी हासिल करना इंशाअल्लाह ताला। मोमिन के और मुसलमान के औसाफ उसके सिफतें और अलामात क्या रहते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट इतवार को हम इसे कंटिन्यू करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि मौला हमको अपनी जिंदगी में सीरियस होने की तौफीक अता फरमा, मौला हमको अपनी जिंदगी में टारगेट अता फरमा, हदफ और मंजिल अता फरमा जिस मंजिल की तरफ हम चलते रहे, मौला हमको सिरात मुस्तकीम अता फरमा, मौला हमको अच्छे बनने की तौफीक अता फरमा, हमारे अच्छाई की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमा, मौला कुरान और हदीस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए गए राह पर चलने की तौफीक अता फरमा, मौला इस दुनिया में भी कामयाबी अता फरमा, उस मैदान में भी उस दुनिया के अंदर भी मौला उस आलम में भी हमको कामयाबी अता फरमा, जब तक जिंदा रहे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमा, और मौला तेरे फजल करम से जब तू हमको जन्नत में डाले तो मौला जन्नत में भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब रहने की मौका अता फरमा। सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैरिल खल्क़ी सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन।